ये बताइए क्या नाम है आपका? साजिद अली। साजिद। तो साजिद आपको क्या तकलीफ है? ना दर्द होता है हाथ में। ये दर्द होता है तुम्हारे शोल्डर में। तो ये आप गिर गए थे, क्या हुआ था? कबड्डी में लगी। कबड्डी में लगी। कितना टाइम होगा? 1 महीना का। 1 महीना। डॉक्टर की दवा खाई, कोई फायदा नहीं मिला आपको? ना। ठीक है, इसे इसे देखना शोल्डर कितना उठता है ये आपका। पानी पी के देखिए। ये खिंचाव ले रहा है आपका हाथ, है ना? ये हैंड आपका ये हैंड खिंचाव ले रहा है आपका, ठीक है। अच्छा, और दूसरी चीज़ ये आप ऐसे उठा के देखना थोड़ा सा अपने दोनों शोल्डरों को, ऐसे उठा के देखो। ये आप टेढ़े जा रहे हैं। हाँ देखो, ऐसे उठ रहा है, आपको पकड़ के हाथ उठ रहा है ना, अपने आप नहीं जा रहा है ऐसे। ऐसे अपने आप नहीं जा रहा। ठीक, ये आ रही है और ये आ रही है। ये कबड्डी खेल रहे थे तो इनकी C5 C6 मतलब कबड्डी दब गई है, तो इनका एक शोल्डर काम करना बंद कर गया है। इनकी डिस्कें एडजस्ट करते हैं। छोटे बड़े हैं, ये पैर भी एडजस्ट करेंगे, ये पैर भी सही ठीक होंगे, ठीक है। ये तुम्हारे पैरों में खिंचाव रहा है ना, एल्बो फाइव से जो खिंचाव बताया तुमने, बताया ये मेरी ये तकलीफ आ रही है, ये आ रही है नहीं आ रही? चेहरा दिखा जरा इनका, चेहरा दिखा दो, ये तकलीफ आ रही है इनकी, ये तकलीफ आ रही है। ये तुम्हारी L4-5 S1 में जो तकलीफ आ रही है ना, ये भी आप सही हो जाएंगे। तो बिल्कुल ढीले छोड़ो, ढीले छोड़ो, ढीले छोड़ो, ढीले छोड़ो, ढीले छोड़ो, ढीले और ढीले छोड़ो, और ढीले छोड़ो, और ढीले छोड़ो। कमर के नीचे तो कर दूँ। देख लो हमने आपकी स्पाइन एडजस्ट की है, तो आपके कट कर घुटकों में मतलब ऐसा लगाया कि मेरे घुटके खिंची। हाँ, पूरी रीढ़ की हड्डी एडजस्ट हुई है। हाँ, पहले हल्की सी तुम्हें ऐसे लगा होगा, तकलीफ आई है। अब बैठ के देखना कमर में कि आपकी बैक में कहीं पेन आ रहा है, चेक करो, देखो कहीं दर्द हो रहा है, इधर बताओ। हाँ ठीक, हाँ ठीक लग रहा है। हमने आपकी नेक एडजस्ट की है, इसे देखना, आप जो खिंचाव आ रहा है इधर उधर करके देखो तंत्र भी है, जिधर खिंचाव आ रहा है इधर बताना, इधर देखो। नहीं, ठीक है, नहीं आ रहा? नहीं आ रहा। हाँ, अच्छा सा लग रहा है। हाँ अच्छा, अब इसे देखना थोड़ा सा। छोड़। 10 मिनट। वो गिलास देखो, पहले गिलास।
ये मैं झटका मार के दिखा दिए ना, ये कहाँ है? अभी तो कुछ भी नहीं लग रहा है, इससे कुछ लग रहा मशीन से? ये बताओ। थोड़ा सा बता सकता हूँ, एडजस्टमेंट दी है हमने आपकी वीडियो शोल्डर की दिखाई, शोल्डर दब रहा था आपका, और ये अब ये गिलास देखना चला के, अब ये खिंचाव तो नहीं आ रहा, नहीं आ रहा, और ये गर्दन दोनों तरफ करके देखना इधर उधर, ठीक है, ये करके देखो, और अब ये गर्दन में कोई खिंचाव आ रहा है जैसे हमने पहले चेक करा ऐसे। अच्छा थोड़े से एक चीज़ और दिखाते हैं हमने आपके चेक, ये इस तरीके से ऐसे भी चेक करिए थे और इसे भी चेक किया था, देखना इसमें भी आ रहा है कुछ, गिलास छोड़ दो उधर, इसमें भी आ रहा है आप काफ़ी, ये रहा, अब तो नहीं आ रहा तुम्हारे सामने, ये तो दिखाया था हमने, तो ये जो चेहरा दिखाया था हमने आगे बीचने वाला, अब ये यहाँ तक हाथ पहुँचा दिया, अब इसमें खिंचाव नहीं आ रहा, और दूसरी बात ये कि ये रहा, ये रहा, यहाँ तक हाथ पहुँचा दिया, और दूसरी बात अब गिलास और दिखाओ पिला के पानी, दोबारा गिलास चेक करो, पानी पी के और देखो, ऐसे देखो, अब ये यहाँ पे कम, जैसे पहले यूँ करके खिंचाव आ रहा, अच्छा लगा आपको, बेहतरीन लगा, सही लगा, इधर नीचे को हंस के तो दिखा थोड़ा सा, सही लगा, अब तो ना इतना दर्द आ रहा है जो मैं दबा के देख रहा है, ये देखो, ये अब तो नहीं आ रहा है, हाँ, और देखो ये रहा, अब तो नहीं आ रहा।